भस्त्रिका प्राणायाम। नमस्कार, मैं शक्ति, फिटनेस एक्सपर्ट ऑफ गुडवेज फिटनेस। आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका एक गर्म प्राणायाम है, मतलब इसको करने से आपके शरीर में गर्मी पैदा होती है। इसको करने से भस्त्रिका प्राणायाम बहुत ही बेनिफिशियल है आपके स्टमक के लिए। आपको अगर स्टमक की तरफ, साइड्स की तरफ आपको एक्स्ट्रा फैट है उसको काफ़ी डिल्यूट करता है, मेटाबॉलिज्म इंक्रीज करता है, जो वेट लॉस के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। ये आपके थायराइड, आपके डायबिटीज़ को भी रिमूव करता है और ये आपके लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाता है। जितना आप श्वास को इसमें श्वास का काफ़ी रोल है, जब मैं करूँगी आपको बताऊँगी, आपको पता लगेगा किस तरह से करते हैं। और ये आपके गले के लिए भी काफ़ी अच्छा है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपना मैट ले लीजिए, एक साफ सुथरी ज़मीन ले लीजिए और अपने हाथों को इस तरह से रखिए ज्ञान मुद्रा में। आप नॉर्मल हाथ भी रख सकते हैं। अब कमर को सीधा कीजिए, शोल्डर्स को पीछे करते हुए और रिलैक्स छोड़ दीजिए। अब अपनी नाक से श्वास को अंदर लीजिए और बाहर छोड़िए। अंदर लीजिए और बाहर छोड़िए। शुरू में आपको काफ़ी स्लोली लेना है और स्लोली छोड़ना है। श्वास लेते हुए आपका जो स्टमक है वो बाहर की ओर आना चाहिए और श्वास छोड़ते हुए स्टमक अंदर की ओर आपको खींचना है। तो शुरू करते हैं। ध्यान रखेंगे जब आप स्लोली शुरू करेंगे तो जैसे जैसे धीरे धीरे आपको कुछ दिन में इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी, आप इसको एडवांस करेंगे। जोर से खींचना है और फिर जोर से इसको बाहर की ओर छोड़ना है। इस तरह से आपको लगातार करना है। 10 बार कर सकते हैं, 20 बार कर सकते हैं, आप काउंट करके कर सकते हैं, मिनट के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं कि मुझे 1 मिनट में पहले स्लो करना है शुरू, फिर अगले 1 मिनट में आप इसको फास्ट कर सकते हैं। आप इसको डेली बेसिस पर कीजिए, बहुत ही बेनिफिशियल है। हाई बीपी वाले, जिनको हाई बीपी मैं बता दूं, जिनको हाई बीपी है वो बिल्कुल ना करें। जिनको सर में दर्द रहता है, माइग्रेन है, वो भी इसको अवॉइड करें। जिनको अल्सर रहता है, स्टमक में कुछ प्रॉब्लम है, इस प्राणायाम को उस स्थिति में ना करें। और अगर लगता है आपका बीपी लो है या चक्कर आते हैं आपको, तो भी इस प्राणायाम को नहीं करना है। आपको ये प्राणायाम गर्मी में कम से कम करना है और इसके तुरंत बाद आप शीतली प्राणायाम जरूर करें। सर्दियों में ये प्राणायाम आप बिल्कुल ज़रूर करें, डेली बेसिस पर करें। जिनको ज़्यादा ठंड लगती है उनके लिए ये भस्त्रिका प्राणायाम बहुत ही बेनिफिशियल है। आप डेली इसको ट्राई करें और गर्मियों में 1 दिन छोड़कर या हफ्ते में 3 बार कर सकते हैं। भस्त्रिका प्राणायाम आपके शरीर में वात, पित्त और कफ को भी बैलेंस करता है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं आशा करती हूँ कि आप ज़रूर देखेंगे और भस्त्रिका प्राणायाम डेली बेसिस पर करेंगे। धन्यवाद।